मेरी आंखों में मत जाओ, तू मेरे आकर के आ अब या तो हम नहाते ना, मैं प्याज से कह रहा हूँ थोड़ा डाल दे फिर लांगड़ की दे बहन की जिसकी ठेके की नहीं डाल दी मैंने की कसम है। सोरन मारियो कम से कम, ठीक है भाई यार तुम देख लो 2 मिनट में हैं। सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। तो गाइस अभी बज रहे हैं समथिंग 4:30। ब्लॉग पोस्ट करने के लिए उठा था, फिर सो गया था मैं। बाकी ब्लॉग आ गया, जाके देख लो जिसने नहीं देखा है। और अभी नहाते हैं, गर्मी बहुत हो रही है पर क्रिकेट खेलने आना है। अभी नहाते हैं, नहा के रेडी होके फिर ग्राउंड में चलते हैं। आज क्रिकेट सुबह गया था क्रिकेट खेलने, बट किसी उसकी वजह से, प्रॉब्लम की वजह से मैं ब्लॉग नहीं बना पाया था। तो इसीलिए अब मैंने स्टार्ट किया है ब्लॉग बनाना। गुलाबी होठ कितने गुलाबी हो रहे हैं मेरे। स्मार्ट तो है तुम्हारा भाई, पर कोई बनती नहीं है, वो बात अलग है। तो चलो गाइस अब चलते हैं, फिर मैं नहाता हूँ, नहा के चलते हैं अपन ग्राउंड पे। तो मिलते हैं आपसे ग्राउंड पे। हो रहा है तो अपनी वोफड़ी के नाम पे खेला वो। चलो चलो स्टार्ट। टेढ़ा कर रहा है तेरी बहन के कुत्ता है चूरू तेरी के। मेहनत दा पसीना देख रहे हो उस्ताद तुम, कैसी गर्मी लग रही है इसकी बहन को छूट। नॉट आउट है तुम्हारा भाई, ए नॉट आउट है, दे तो दी मैंने। नॉट आउट है, नॉट आउट है। अब गेंद बाहर देनी है इनकी, शाम कर देनी है अंजे गंजे इनकी। अब याद रखना अंजे गंजो तुम गए, अब तुम चुदेंगे ढंग से। नट्टू तो अपनी नाक की कसम है, सोरन मारियो कम से कम, ठीक है भाई यार तुम देख लो 2 मिनट में हैं। जाने के रहे क्या कह रहा? गड़ियानी के रहे कौन? जा इसकी बदली में आऊंगा। जाओ जाओ, जैसे जाना है घर जाओ। मेरे लौंडे को आन दो बस कैमरे में। और भाइयों वो तो होना चाहिए। अब सुन, हमारी किस्मत में है, कितनी वीडियो में आए तो फेमस नहीं हुआ। बोल अब क्या हो गया, बोल ना, बोल। एडिट कर डाल दे, सब बात है। अब जब वीडियो बन गई इस पे मैं बोल तो रहा हूँ। क्या बोल रहा? लंड बोल रहा और बोल तो रहा हूँ। गधे की चूत चाहिए थे भाई, 2 दफे दिलवा दे। ये कैप्टन है। A few moments later. मारो वो देखियो देखियो, दे एक सेल्फी। कैमरा से मौके। ओए वो कहाँ है? पापा जी बंद कर बहन की लंड नहीं होगी बन जे। ओए स्वामी कहाँ है? भोपड़ी की बुला वीडियो काटूं, कटू या काटू। सेक्स अब ब्लॉग डालना है यार पंची, कल नहीं डाल। मैंने चालू ना करो, जाने करो, मैंने तो पकड़ाया मेरी आंखन में खटको, तू मेरी आंखन में खटको मत जाओ, तू मेरे आकर के आ अब या तो हम नहाते ना, मैं प्याज से कह रहा हूँ थोड़ा काम पे आना, जो सोइयो 10:30 बजे की बात मान। ओए इतना बोला 800 लौंडे थे सामने। लौंडा मेरे 70
क्या खाया था? चावल क्या? चावल नहीं। ऐसी तो कहता हूँ भैंस का लट। वो खाई थी कांचुली। क्या कहना चाहेंगे आप? दोबारा चूड़ी चालू है गोली चालू है दोबारा। कल ट्यूब लगायो सही टाइम पे नहाए के नहीं नहाए को संजय में नहाया होगा सौदा वीडियो बैठी है। ये हमारे काले भाई फ्लैश जला के भी नहीं देख रहे हैं। चलो आटो मारूंगा टुराई के तू ये। हाँ आटो मारूंगा। भैया काले चोटे वाह वाह काले चोटे। काले बॉस हमारे आ चुके हैं। ओ वाह वाह भेजी यार बब्बू यार। तुम चाहते नहीं हो यार हैं कि मेरी चोंग है भेड़ियो। ये पीने वाले बोल ये पीने वाले ये पीने वाले बोल बोल तो ना ये पीने वाले बोल बोल। आज हम नहीं है तो आज तुम मैच खेल रहे हो। वाली क्लिप डाल तू मीना वेर वाली कल वाली घास वाली डाल दे फिर लांगड़ की दे बहन की दूध इसकी ठेके की नहीं डाल दी मैंने। ओए अब मत आइयो ना चल। डर सा लग रहा है रंडी के यहाँ पे बैठने में। तू नमाज पढ़ लेगा तेरी बहन के मुल्ला चूद काले ओ भाई आराम से मालूम है। ओफो घर जाओ क्या कह रहा है? ओ ओवर की नहीं है ना वैसी है। जब शॉट पड़ रहा है जब मुंह इधर करना पड़ रहा है नहीं पड़ेगी बॉल तो नहीं पड़ेगी खैर। उधर नहीं आ गई के छोड़े। बहुत बढ़िया शानदार झटका गान मरा लो। चक्का चक्का कट्टे में पड़ी है छक्का यार ये बेईमानी करने वाला पूरा छूट में नहीं है कोने में बैठूंगा लास्ट में। डालो नहीं टूट रहा रख ले यार टूटेगा बहन का छुड़ाया कैब ने रोक दिया यार हार गया ना बेईमान नौ चौधरी में इतने आगे आए थे 10 रुपए भैया 30 रन नहीं पड़ते। और देख तो लो बहन के लंडो पकड़ नहीं आपको रे। और आ गया तल्ली आ गई दिल को। कल काम पे नहीं है ना एड़ी वेड़ी काम पे नहीं आना तुम्हें जाना है यार बेलदार हो ना 10 बजे काम स्टार्ट होता है। छूट में आना अपने आप को बचाओ। अब झाड़ू बॉल डाले रिंडी के अपनी माँ चुदा रहा है। कितना बड़ा फास्ट बॉलर का सौदा नहीं हो रहा है देखो। करता कैसे और बच गया और था देखते मारिए ना आज को तुझसे मना करी थी अब मत आइयो। नहीं आ रही समझ में। और राजू के लौंडे वाह ऐसा वहां पे छाड़ा मारूंगा तेरे। बना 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 आदमी। सेफ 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 सर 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 वाह वाह
सर एक सेल्फी। सर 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 वाह वाह सर, वाह वाह सर। काली पड़ गई पूरी बॉल। डाला काली हो कर आप दे बना दो बहुत बड़ी सुनाली वाला। बाप को नहीं खिला रहे हैं, मैं अपने को। क्या है कौन है? ब्लॉग बनना है, ले तू देख ले अपने आप को। हेलो गाइस, व्हाट अ जॉक, व्हाट अ सरप्राइज। लाला झटकावाल। अब बोल लाला है झटकावाल। लाला कौन है यहाँ? लाला झटकावाल। सौरभ हूँ मैं तो। अब मंजन गांडू। अरे मंजन गांडू, मंजन गांडू। कौन गांडू? ओए भोफड़ी का रोते रहे गांडू। जिका टेढ़ा कंचा। यार हमारे एडिटर ब्लॉग बनाने वाले और जे भोफड़ी की टेढ़ी करते नहीं भोफड़ी वाले।